बहुत समय पहले की बात है। मिल्फनगर गांव में कोवाच नाम का एक लोहार रहता था। कहने को तो वो लोहार था, पर काम से ज्यादा जुगाड़ में यकीन रखता था। एक दिन एक आदमी अपना घोड़ा लेकर उसके पास आया और बोला, उस्ताद जरा इसके पैरों में नाल ठोक दो। तो कोवाच ने मालिक को घोड़े का पैर पकड़ाया और नाल ठोकने की कोशिश करने लगा, लेकिन लाख कोशिशों और कई पोजीशन बदलने के बाद भी वह नाल ठीक से नहीं लगा पाया। तभी दीवार पर बैठा कबूतर अचानक यशु बाबा बनकर प्रकट हो गया। कोवाच को लगा कि वो कोई साधारण इंसान है। तभी अजनबी ने कहा, क्या मैं मदद करूं? कोवाच ने उसे ऊपर से नीचे देखा और ताना मारते हुए हाँ कर दिया, पर अजनबी ने जो किया उसे देखकर सबके होश उड़ गए। अचानक उस आदमी ने एक बड़ा सा चाकू निकाला और घोड़े के चारों पैरों को काटकर अलग कर दिया। ये देखकर कोवाच की तो सिटी पिट्टी गुम हो गई। फिर उसने आराम से नाल ठोकी और पैरों को वापस घोड़े से चिपका दिया। फिर जैसे ही उसने ताली बजाई, घोड़ा झटके से उठकर खड़ा हो गया, मानो उसके साथ कुछ हुआ ही ना हो। यह देखकर कोवाच का दिमाग घूम गया। उसने सोचा, अबे बेन स्टोक्स, ये तो बच्चों का खेल है, अब से मैं भी यही करूंगा। अगले दिन एक और ग्राहक अपना कीमती लेस्बियन घोड़ा लेकर आया। कोवाच ने जोश में आकर आओ देखा न था, उसने चाकू उठाया और घोड़े को पटककर उसके चारों पैरों को काट डाला। लेकिन नाल ठोकने के बाद जैसे ही वो वापस पैर जोड़ने के लिए मुड़ा, तो सामने का नजारा देखकर कोवाच का हाथ पांव फूल गया, क्योंकि तब तक घोड़ा टपक चुका था। अपने मरे घोड़े को देखकर मालिक का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया। उसने तुरंत कोवाच का गर्दन पकड़ लिया और चिल्लाया, हरामखोर, अभी के अभी मेरा घोड़ा ठीक कर, वरना तेरा पैर काटकर तेरे ही तशरीफ में घुसेड़ दूंगा। कोवाच की जान हलक में आ गई। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो करे तो करे क्या। तभी उसने अपने भौजी के लड़के को कुछ पैसा दिया और तुरंत उस अजनबी को ढूंढने के लिए बाजार भेज दिया। बच्चा पूरे गांव में इधर उधर दौड़ता रहा और आखिरकार भगवान को ढूंढ लिया। जब कोवाच को लगा कि अब उसकी मौत पक्की है, तभी वो जादुई शख्स धीरे से आया और उसने एक ही पल में घोड़े को ठीक कर दिया। फिर यशु बाबा ने कोवाच से कहा, बेटा, अधूरी जानकारी जानलेवा होती है, अब मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें दुनिया का असली सबक सिखाता हूँ। कोवाच उनके साथ चल तो दिया, लेकिन अपनी पुरानी आदत से बाज नहीं आया। आप कौन से बाबा को मानते हो?